हेलो फ्रेंड्स, वेलकम इन यूट्यूब चैनल। आप देख रहे हैं स्मार्ट बग। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि आप एग्जॉस्ट फैन की साउंड को किस तरह घर पे सही कर सकते हैं। तो दोस्तों, आप जैसे देख रहे हैं एग्जॉस्ट फैन है। अभी मैं इसको ऑन करता हूं तो ये काफ़ी साउंड कर रहा है। देखिए, अभी हम इसको ऑन करते हैं, इसके स्विच को। ये देखिए, इतनी नॉइस आ रही है कि किचन में काम करना भी बहुत डिफिकल्ट हो रहा है इसकी नॉइस में। और ये हमारा बिल्कुल अच्छे से हर जगह से फिक्स है, कुछ भी इसमें लूज नहीं है इस तरह से। लेकिन इसकी साउंड जो है बहुत ज़्यादा है। तो दोस्तों, सबसे पहले क्या हम इसको डिसमेंटल कर लेते हैं यहाँ से। तो अभी हम इसको जल्दी से डिसमेंटल कर लेते हैं। तो दोस्तों, जैसे आप देखेंगे हमने इसको डिसमेंटल कर लिया है। अभी हम आपको इसको एक बार फिर से चला के दिखा रहे हैं। तो अभी मैं इसका कनेक्शन इधर लगा रहा हूँ और ये देखिए, मैं स्विच ऑन कर रहा हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, ये काफ़ी आवाज़ कर रहा है जैसा आप देखेंगे। तो अभी जो हम इसको पहले खोल लेते हैं। सबसे पहले जो इसकी ये पंखड़ी है, हम इनको अलग कर लेते हैं। तो इसमें आप देखेंगे यहाँ पे एक स्क्रू लगा हुआ है। तो इसको हम यहाँ से ओपन कर लेंगे। ये देख लिया हमने, इसकी पंखड़ी निकाल दी है। अब दोस्तों, हमें करना क्या है, इसके जो है शाफ्ट को हमें निकालना है। तो हम जो इसके जो पीछे 4 स्क्रू लगे हुए हैं इनको ओपन कर लेते हैं। तो हम प्लास की हेल्प से खोल लेंगे इनको। या आपके पास कोई छोटी चाबी हो तो उससे भी आप खोल सकते हैं। थोड़ा टाइट हो रहा है तो इसको हम हल्की सी चोट लगाएंगे। मतलब स्क्रू ड्राइवर से हम इसको बाहर की तरफ धकेल देंगे। स्क्रू को हम बाहर निकाल लेते हैं। एक स्क्रू बचा है, इसको भी हम निकाल लेते हैं इधर ही, ताकि हमारा कवर ये इजीली निकल जाए। तो देखिए दोस्तों, इस तरह से हमने इसका बैक कवर को रिमूव कर दिया है। तो दोस्तों, इसमें क्या होते हैं, हमारे ये बुश होते हैं, इसके अंदर हमारे वायरिंग नहीं होते हैं। तो 2 बुश होते हैं, एक इसमें बैक साइड में होता है, एक फ्रंट साइड में होता है। दोस्तों, हम जो इसका आगे वाला कवर है ना, इसको भी निकाल ही लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसकी जो वायरिंग वाला कनेक्शन है ये हमने इसी में रहने दिया है। और हमने इसके दोनों कवरों को इनको रिमूव कर लिया है। तो देखिए दोस्तों, ये हमने शाफ्ट बाहर निकाल ली है। तो दोस्तों, शाफ्ट में हमारी कोई कमी नहीं है, शाफ्ट जो है एकदम ठीक ठाक है। तो इसके बुश को ही हम एक बार चेक कर लेते हैं। दोस्तों, अभी करना क्या है कि हम इसमें थोड़ा सा ऑयल डाल लेंगे पहले, क्योंकि इसके अंदर आप देखेंगे कि जो हमारा बेरिंग तो होता नहीं है, लेकिन बुश के साथ में एक ये ऑयल एब्जॉर्ब करने के लिए इसमें एक घास के टाइप का लगा होता है। तो हम इसको थोड़ा सा लुब्रिकेंट कर देंगे, क्योंकि आप देख रहे हैं तो ये काफ़ी ड्राई हो गया है जैसा आप देखेंगे। तो दोस्तों, हम इसमें थोड़ा ऑयल डाल दे रहे हैं अभी। कोई भी आप लुब्रिकेटिंग ऑयल इसमें ले सकते हैं। देखिए, मैं इसमें डाल रहा हूँ। इसको अच्छे से हम बिल्कुल गीला कर देंगे इसमें। इसी तरह जो दूसरा है इसका बैक साइड वाला, इसमें भी हम सेम इसी तरह डाल देंगे। देखिए दोस्तों, हमने इसमें ऑयल डाल दिया है।
और अभी हमें दूसरा काम क्या करना है, इसकी जो शाफ्ट है इसमें हम थोड़ा थोड़ा यहाँ पे ग्रीस भी लगा देंगे। तो हम अभी इस पर ग्रीस भी लगा दे रहे हैं। तो दोस्तों अभी हम थोड़ा सा इस पर देखिए ग्रीस लगा दे रहे हैं यहाँ पे। सेम इस तरह भी हम आगे की तरफ भी लगा देंगे। दोस्तों हम जो है इसको इसके अंदर फिक्स कर देते हैं, इसको इंस्टॉल कर देते हैं फिर से। ये हमें ध्यान रखना है कि जो हम कवर लगाएंगे इसके होल हमारे मैच होने चाहिए। तो ये हमें थोड़ा सा इन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा। तो मैं पहले इसमें एक ये इसको लगा लूँगा इस तरह से। दोस्तों हमें करना क्या है, जो इसका रोटर था हम इसको इसमें डाल दे रहे हैं। जो इसका बैक कवर है ये हम अभी फिक्स कर दे रहे हैं। इस तरह जो इसका सामने वाला इसको भी फिक्स कर देंगे। सारे स्क्रू हमारे बाहर की तरफ आ गए हैं। इनको हम अच्छे से टाइट कर दे रहे हैं जल्दी से। इनको हमें फुल्ली टाइट करना है। ये हमारे अच्छे से टाइट हो गए हैं। अब दोस्तों हम क्या है, इसकी पंखड़ी को फिक्स कर देते हैं। जल्दी से इसमें पंखड़ी लगा दे रहे हैं हम, जो हमने निकाली थी। तो आप देखेंगे इसमें पंखड़ी जो हमारी फिक्स होती है जहाँ पे, उसमें कि यहाँ पे ग्रुपिंग बना होता है साथ में। तो इसी के अंदर दोस्तों में इसको फिक्स करना है, जो इसका स्क्रू है। तो दोस्तों हम इसको जो है अच्छे से टाइट कर देंगे फुल्ली। अभी देखिए हमारा पूरा टाइट हो गया है। अभी जो हम इसको चेक कर लेते हैं। इधर पावर सॉकेट में मैं इसका दोस्तों स्विच लगा रहा हूँ, कनेक्शन कर रहा हूँ इधर। और अभी देखिए हम इसको ऑन करते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा एग्जॉस्ट फैन बिल्कुल भी अभी साउंड नहीं कर रहा है, जो पहले बहुत ज़्यादा साउंड कर रहा था। अब देखेंगे बिल्कुल एकदम स्मूथ चल रहा है और इसमें कोई भी साउंड नहीं है। तो दोस्तों इस तरह आप एग्जॉस्ट फैन को घर पे ही रिपेयर कर सकते हैं अगर उसमें साउंड की प्रॉब्लम है तो दोस्तों आज का वीडियो जो हम यहीं पे फिनिश करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। थैंक यू फॉर वॉचिंग।